Okay, good afternoon everyone. I hope I'm audible to you. Okay, just a minute. What about my screen? Is it visible to everyone? I've shared the PPT of chapter 10. Yesterday I shared with you the PPT of chapter number 9 in the WhatsApp group. I hope you all went through the PPTs that I've shared in the WhatsApp group of the past 9 chapters. So we are already done with the 9 chapters, almost half of the syllabus. There are 18 chapters in all. I have shared the syllabus also with you in the WhatsApp group. Let me share it with you. Just a second. Give me a minute. I'm sharing the screen again. I'm sharing the syllabus file with you. I hope it's visible to you now. Okay, so we are done with unit 1 and unit 2 and we have started unit 3. Unit 1 mein we discussed about management, organization, consumer, employees, entrepreneur, intrapreneur, various forms of ownership, business format. We talked about MSME. And in unit 2, we talked about the environmental details, micro environment, macro environment. Then we talked about business ethics, social responsibility, social entrepreneurship. And yesterday we started with unit 3, that is planning and organizing. So we are already done with planning. I'll be starting with decision making today and then the organizing will be left and we'll be done with unit 3 as well. Then unit 4 and unit 5 are there. Many of the students were asking me in my personal window about the BOM syllabus. So this is your BOM syllabus. And let me inform you guys very clearly ki many of you have been calling me to know that SOHL has given this notification to upload something or SOHL has given has asked you to furnish certain documents. It's my humble request to everyone that being a faculty, I really don't know what are the requirements, documental requirements of SOL. So I request everybody to please directly contact the admin department of SOL. Okay, and in case you have any query related to any of the topic that I have taught, or any of the concern regarding BOM, I'm always there to help you out. Many of the students have been asking about accounts or economics ki book bata dijiye, accounts ki book bata dijiye, wo book aapko aapki respective teachers batayenge. I'm your business organization and management teacher, so I'll be looking after all the details related to BOM. I hope I'm clear to you all now. Okay. So now let's start with another chapter. Yesterday we did planning and I hope it is understood to you all. Now the second chapter under unit 3 is your planning. Decision making. Decision making mein aapka kya hota hai? Ki hum is chapter mein we'll talk about decision making, we'll talk about nature, role, the entire process, various techniques of decision making. इस चैप्टर में आपका जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो आपका है टेक्निक्स एंड स्टाइल्स. दीज टू आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज आपसे जब एग्जाम में पूछते हैं तो दे आर नॉट गोइंग टू आस्क यू कि व्हाट डू यू मीन बाय द टर्म डिसीजन मेकिंग. रादर दे विल आस्क यू अबाउट टेक्निक्स एंड स्टाइल्स ऑफ डिसीजन मेकिंग. सो यू डू नॉट हैव टू जम्प टू द क्वेश्चन डायरेक्टली कि there are these many techniques, traditional techniques, modern techniques, queuing, linear programming, etc., etc. No, first of all, aapse is chapter mein kuch bhi poochte hain, to sabse pehle bataiye ki decision making hota kya hai. Aapko decision, okay,
you always have to answer in points and then explain in paragraph. I hope I'm clear. मैंने आपको पहले भी बहुत बार बताया है कि जब भी आप आंसर, जैसे सपोज आपसे क्वेश्चन में पूछा कि टेक्निक्स ऑफ डिसीजन मेकिंग क्या है, तो यू आर नॉट गोइंग टू टेल इट डायरेक्टली कि टेक्निक्स ऑफ डिसीजन मेकिंग ये सब होता है. पहले बताइए डिसीजन मेकिंग क्या होता है, उसके बाद बताइए इसके फीचर्स क्या हैं, फिर टेक्निक्स का पूरा डायग्राम बनाइए जो मैं अभी आपको स्लाइड में दिखाऊंगी, उसके बाद सबको पॉइंट वाइज दो दो तीन तीन लाइन में पैराग्राफ में एक्सप्लेन करिए एंड इन द एंड राइट अ कंक्लूडिंग रिमार्क्स. आई होप आई एम क्लियर टू यू ऑल एंड हाउ टू एक्सप्लेन, हाउ टू अटेम्प्ट योर आंसर, हाउ टू प्रेजेंट इट. ओके, एनी फर्दर क्वेरी रिगार्डिंग हाउ टू आंसर योर क्वेश्चंस? सो लेट्स स्टार्ट विद अनदर चैप्टर, दैट इज डिसीजन मेकिंग. ओके, सबसे पहले हम डिसीजन मेकिंग से समझते क्या है. क्लास एक मिनट, मेरा ये हैंग हो गया है कुछ. व्हाट हैपेंड? आप एक मिनट दीजिए मुझे ना. ये Is my slide visible? Is my slide visible to everybody? I'm sharing it again. Just a minute. I'm sharing it again. I wasn't able to scroll it. आप एक मिनट दीजिए मुझे. I hope it's visible to you all now. So we were talking about decision making. The first part is, what do you mean by decision making? Decision आप कब करते हो? जब आपके पास choices होती हैं. अगर आपके पास alternatives ही नहीं होंगे, choice ही नहीं होगी, तो फिर decision किस बात की? फिर तो जो है सो है, आपको वही execute करना है. So decision making is basically selection based on some criteria that differ to alternatives. मतलब आपके पास चॉइसेस हैं दो तीन चार, आप उसमें से एक क्राइटेरिया के बेसिस पे जब आप सिलेक्शन करते हो उसको हम डिसीजन मेकिंग कहते हैं. आई मीन टू कट ऑफ द रेस्ट ऑफ द टॉपिक्स, टू कट ऑफ रेस्ट ऑफ द ऑल्टरनेटिव्स एंड टू अराइव एट वन फाइनल डिसीजन दैट इज गोइंग टू डिपिक्ट योर फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन. So basically it's a final resolution of a conflict of needs, means, goals that aap decide karte ho ki in future agar hame kuch uncertainties aati hain, kuch complexities aati hain, so this is how we are going to answer them. This would be our future course of action. I hope I am clear. Yes, I hope I am clear. Is my slide visible? Some of you have messaged that it is not visible. Please tell me, is the slide visible or not? Okay, now moving on to the next part, that is nature of decision making. जब हम डिसीजन मेकिंग की बात करते हैं तो व्हाट आर द फीचर्स ऑफ डिसीजन मेकिंग? फर्स्ट ऑफ ऑल, इट्स एन इंटेलेक्चुअल प्रोसेस. ऐसा तो नहीं है ना कि हमने ऐसे 1 2 3 4 5 ऐसे सेलेक्ट कर, मतलब ऐसे वी डिड इट एंड वी मेड द सिलेक्शन. इट्स एन इंटेलेक्चुअल प्रोसेस, इट्स अ ब्रेन स्टॉर्मिंग एक्टिविटी अंडरटेकन बाय द टॉप लेवल मैनेजमेंट इन ऑर्डर टू फाइनलाइज द डिसीजन, इन ऑर्डर टू फाइनलाइज द फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन. और उस फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन को डिफाइन करने के लिए हमारे पास जितने ऑल्टरनेटिव्स अवेलेबल होते हैं वी सेलेक्ट देम.
इट्स अ सिलेक्शन प्रोसेस, इट्स इट इज गोल ओरिएंटेड. ऑब्वियसली हम कोई भी ऑल्टरनेटिव को सेलेक्ट कर रहे हैं तो हम उसको किस बेसिस पे कर रहे हैं. वी आर डूइंग इट ऑन द बेसिस ऑफ सर्टेन ऑब्जेक्टिव्स कि मेरा मिशन क्या है, मेरे शॉर्ट टर्म मेरे लॉन्ग टर्म गोल्स क्या हैं, अकॉर्डिंगली ही तो मैं ऑल्टरनेटिव्स को सेलेक्ट करूंगी. सो इट इज़ रिलेटेड टू सिचुएशन, प्लेस एंड टाइम. देन टॉकिंग अबाउट द फोकल पॉइंट, आपका फोकल पॉइंट क्या है जब भी आप डिसीजन लेते हो कि आपका प्रायोरिटी क्या है. आप कोई भी डिसीजन लेते हो तो यू उसमें यू ऑलवेज टॉक अबाउट, यू ऑलवेज टेक द डिसीजन इन टर्म्स ऑफ योर नीड्स, इन टर्म्स ऑफ योर वॉन्ट्स डिमांड्स, इन टर्म्स ऑफ योर प्रायोरिटी कि मुझे करंट सिचुएशन को देखते हुए विच वुड बी द बेस्ट ऑप्शन फॉर मी. ओके, देन वी हैव दिस कंटिन्यूस प्रोसेस. कंटिन्यूस प्रोसेस क्यों है? क्योंकि एनवायरमेंट जो है वो कॉन्स्टेंटली चेंज हो रहा है और अगर मैं इस चेंजिंग एनवायरमेंट की नीड्स को आइडेंटिफाई करके अपॉर्चुनिटीज को टैप नहीं करूंगी तो ऑल इन वेन, मेरा डिसीजन लेने का कोई मतलब ही नहीं बनता है. मैंने डिसीजन ले लिया कि मैं ऑफलाइन मोड ऑफ टीचिंग ही फॉलो करूंगी और ऑनलाइन अब मैं कंप्लीटली बंद कर दूंगी. ठीक है, आई हैव मेड दिस डिसीजन. ओके, लेकिन थर्ड फोर्थ फिफ्थ सबसीक्वेंट वेव्स आ गई तो विल आई बी कंटिन्यूइंग फॉर दैट? ये तो फिर एडमेंसी हो गई ना. अगर गवर्नमेंट की तरफ से कोई रेस्ट्रिक्शन है या गवर्नमेंट की तरफ से कुछ इंटरवेंशन है तो अकॉर्डिंगली द बिजनेस अफेयर्स हैव टू बी मोल्ड एज पर दी चेंजिंग पॉलिसीज, चेंजिंग एनवायरमेंट एंड चेंजिंग टेक्नोलॉजी. एंड दिस इज वाई दिस डिसीजन मेकिंग इज अ कंटिन्यूस प्रोसेस और ये वन शॉट प्रोसेस नहीं है कि साल के शुरू में आपने डिसीजन ले लिया और दैट वुड बी फॉलोड टिल द एंड ऑफ द फाइनेंशियल ईयर. ओके, नेक्स्ट इज योर एनहेंस्ड बाय पार्टिसिपेशन. एक और एक 11 हम बोलते हैं ना, तो इसमें क्या कहने का मतलब है कि जितना पार्टिसिपेशन होगा, कहते तो ये भी है कि टू मैनी कुक स्पॉइल द ब्रॉथ. ओके, लेकिन जितने ज्यादा इंटेलेक्चुअल लोग हमारे साथ डिसीजन मेकिंग में जुड़ेंगे उतना ही हमारे लिए भी बेनिफिशियल रहता है. एक एनहेंस्ड डिसीजन मेकिंग हो पाती है, एक बेटर डिसीजन मेकिंग हो पाती है जिसमें आप एक अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लोगों के लिए, अपने लिए, इन सब के लिए उनका बेनिफिट सोचते हो. एंड इट इज़ नॉट सेम एज प्लानिंग. इट इज़ नॉट सेम एज प्लानिंग. प्लानिंग में हम चीज़ों को प्लान कर रहे हैं कि अच्छा मुझे रॉ मटेरियल खरीदना पड़ेगा, मुझे कितना रॉ मटेरियल खरीदना है, मुझे सपोज 10,000 kg रॉ मटेरियल खरीदना है. लेकिन डिसीजन मेकिंग ये फाइनलाइज करता है कि रॉ मटेरियल किससे खरीदना है. Got it? आपके पास बहुत सारे सप्लायर्स हैं, alternatives अवेलेबल हैं, तो रॉ मटेरियल किससे खरीदना है कम्स अंडर दी हेड डिसीजन मेकिंग और रॉ मटेरियल खरीदना है कम्स अंडर दी हेड प्लानिंग. आई होप आई एम क्लियर टू यू अबाउट द डिफरेंस बिटवीन प्लानिंग एंड डिसीजन मेकिंग. देन कमिटमेंट ऑफ रिसोर्सेज एंड कम्युनिकेशन ऑफ रिजल्ट्स. आपने कोई डिसीजन ले लिया तो बस, मतलब यू हैव टू कम्युनिकेट इट टू द मिडल लेवल मैनेजमेंट, टू द लोअर लेवल मैनेजमेंट, बिकॉज वॉट एवर यू पीपल, वॉट एवर द टॉप लेवल मैनेजमेंट डिसाइड्स, कोई भी स्ट्रैटेजी वो फॉलो कर रही है, कोई भी रूल्स रेगुलेशंस को वो फ्रेम कर रही है, अल्टीमेटली उसको इम्प्लीमेंट किस पे हो रहा है, वो इम्प्लीमेंट हो रहा है लोअर लेवल मैनेजमेंट पे, मिडल लेवल मैनेजमेंट पे. सो बिफोर, वंस वी आर डन विद द डिसीजन मेकिंग पार्ट, वी हैव टू कन्वे इट टू द next level of hierarchy. Okay, coming on to the next part, it says role of decision making. What do you think, what is the role of decision making? Kya role hota hai decision making ka kisi bhi firm mein? Drop your answers in the chat box. Bataiye decision making kyun zaruri hai, kya role hai iska managerial functions mein? Yes, hurry up. Okay, let me explain you.
देखो जो डिसीजन मेकिंग होता है सबसे पहले वो परवेजिव फंक्शन है, वो हर जगह पे है। ऐसा नहीं है कि मैं एक बिजनेस रन कर रही हूँ तो वहीं पर मुझे डिसीजन लेने होते हैं। जब मैं जॉब कर रही होती हूँ वहाँ पे भी डिसीजन मेकिंग की रिक्वायरमेंट है, हमारे घर के हाउस होल्ड कोर्स में डिसीजन मेकिंग की रिक्वायरमेंट है। आप घर से बाहर निकले, आपको अपनी जॉब पे जाना है, आपको अपने कॉलेज जाना है, या आपको किसी भी काम के लिए जाना है, तो आप डिसीजन लेते हो कि कैसे जाना है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट से जाना है, पर्सनल ट्रांसपोर्ट से जाना है, कितने बजे निकलना है, वहाँ कितने बजे पहुँचना है, ये सब क्या है। इट्स अ पार्ट ऑफ प्लानिंग एंड डिसीजन मेकिंग। ओके, सो इट मोटिवेट्स एम्प्लॉयज। वाई हाउ? बिकॉज वंस इट इज क्लियर टू एम्प्लॉयज दैट वॉट इज टू बी डन, वेन इट इज टू बी डन, एंड अमंगस्ट सो मैनी ऑल्टरनेटिव विच वन इज दे हैव टू फॉलो, तो यहाँ पर लेस कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, लेस केओस होता है। दिस इज एन इंडिस्पेंसेबल कॉम्पोनेंट विच ऑल्सो फैसिलिटेट इनोवेशन। डिसीजन मेकिंग का मतलब ये नहीं होता कि मैंने कह दिया आप ऐसे करेंगे तो बिकॉज आई एम द सीईओ वी विल मूव इट लाइक दैट ओनली। डिसीजन मेकिंग ऑलवेज एनकरेजेस इनोवेशन। आप इनोवेशन को एनकरेज करते हो, आप क्रिएटिविटी को फॉस्टर करते हो, उससे एक बेटर डिसीजन मेकिंग हो पाता है। इवेल्यूएशन ऑफ मैनेजीरियल फंक्शन, करेक्ट। वाई? बिकॉज ये किसका काम है? ये मैनेजमेंट का काम है। अब जब मैनेजमेंट डिसीजन लेकर उसको फर्दर इवेल्यूएट कर रही है, तो वो कहीं ना कहीं अपनी परफॉर्मेंस को भी जज कर रही है कि क्या उनकी डिसीजन मेकिंग स्ट्रैटेजी वॉज करेक्ट और इट नीड्स अपडेशन, इट नीड्स मॉडिफिकेशन, या कहाँ पे वो गलत है। वो उनको इवेल्यूएशन ऑफ डिसीजन मेकिंग में हेल्प करता है। इट लीड्स टू क्विक डिसीजंस एंड इट लीड्स टू सिलेक्शन ऑफ बेस्ट ऑल्टरनेटिव्स। इतना टाइम नहीं है कि भाई हम एक महीना तो सिर्फ डिसीजन मेकिंग में ही स्पेंड कर रहे हैं, है ना? हमारे पास 12 महीने का फाइनेंशियल ईयर है, तो डिसीजन मेकिंग हैज़ टू बी वेरी वेरी क्विक। इट हैज़ टू बी मतलब क्विक का मतलब ये नहीं है कि हेस्ट में आप कोई भी डिसीजन ले लेंगे। क्विक का मतलब है कि यू कैन नॉट स्पेंड डेज, वीक्स और मंथ्स इन जस्ट मेयरली सिलेक्टिंग द बेस्ट ऑल्टरनेटिव्स, अदरवाइज यू विल बी लैग्ड बिहाइंड इन द रेस। ओके, एंड ऑफ कोर्स डिसीजन मेकिंग इज ऑल अबाउट सिलेक्शन ऑफ द बेस्ट ऑल्टरनेटिव दैट आर अवेलेबल इन द मार्केट, दैट आर अवेलेबल टू द एंटरप्रेन्योर। तो इसमें डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में हम उन सारे ऑल्टरनेटिव्स को इवेल्यूएट करते हैं और फिर फाइनली एक ऑल्टरनेटिव को हम सेलेक्ट करते हैं। ओके, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट विच सेज रैशनेल ऑफ डिसीजन मेकिंग। हमने रोल तो पढ़ लिया, पर मतलब ठीक है, डिसीजन मेकिंग ये सब काम करता है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? हम जब डिसीजन ले रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं कि बस हमारे पास ये चार सप्लायर्स के नाम है, इन चारों को हमने इवेल्युएट किया और डिसीजन ले लिया। डेफिनेटली दिस इज वन ऑफ द स्टेप, बट वी आर ऑल्सो थिंकिंग अबाउट द फ्यूचर कि आगे आने वाले टाइम में हमें लॉन्ग टर्म में कौन सा सप्लायर बेनिफिशियल होगा, क्वालिटी वाइज, क्वांटिटी वाइज, डिलीवरी वाइज, टाइम, कन्वीनियंस, एफर्ट, हर तरीके से हम उस डिसीजन मेकिंग के लेवल को आइडेंटिफाई करते हैं। देन वी गैदर इंफॉर्मेशन, वी आइडेंटिफाई ऑल दी ऑल्टरनेटिव्स अवेलेबल। जैसे मैंने आपको बताया कि चार सप्लायर्स हैं, तो चारों में से मुझे किससे रॉ मटीरियल खरीदना है, इसका डिसीजन कैसे लूंगी मैं? इसका डिसीजन आई विल फाइनली इवेल्यूएट ऑल दी ऑल्टरनेटिव्स दैट आर अवेलेबल टू मी। ओके, नेक्स्ट, वे दी एविडेंस। आपने के पास ऑल्टरनेटिव्स आए, आपने उन्हें इवेल्यूएट किया, उसके बाद आप ये चेक करोगे कि किस में कितना पोटेंशियल है फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन तक जाने का। ओके, देन वी हैव टू चूज अमंगस्ट दी ऑल्टरनेटिव्स, टेक योर एक्शन एंड रिव्यू योर डिसीजन। हमने एक्शन ले लिया, अपने डिसीजन को इम्प्लीमेंट कर लिया, डिसीजन मेकिंग प्रोसेस डजंट स्टॉप हियर। You have to evaluate your decision for the future. कि जो मैंने इस साल के लिए decision लिया, क्या मेरे को उसको revert करने की जरूरत है, या वो ऐसे ही चलेगा तो it would be fruitful to me. जो मैंने decision लिया क्या वो viable था, feasible था environment को देखते हुए,
कहीं पे क्या मेरे गैप्स हैं, क्या मेरे स्ट्रेंथ हैं, क्या मेरी वीकनेसेस हैं, मीन वाइल और कौन सी अपॉर्चुनिटीज आई दैट आई कुड हैव टैप्ड विच आई डिंट. ओके, सो व्हाट यू आर डूइंग बेसिकली, यू आर रिव्यूइंग योर डिसीजन. आप फॉलो अप ले रहे हो. जैसे हम गए, हम कहीं पे जा रहे हैं, तो हमने गूगल मैप ऑन किया कि चलो देख लेते हैं कौन सा रूट सबसे छोटा पड़ेगा. हम ये करते हैं ना, उसके बाद सपोज आई टुक वन ऑफ द रूट, वेयर एज द अदर रूट लंबा था पर जैम नहीं था. तो वी पर्टिकुलरली इवेल्युएट दिस कि नेक्स्ट टाइम से हम ट्रैफिक से बचना चाहेंगे या हम लंबे रास्ते से भी जाने को तैयार हैं. तो यहां पर हम अपने डिसीजन को रिव्यू कर रहे हैं कि सपोज आई टुक दिस डिसीजन ऑफ सिलेक्टिंग अ पर्टिकुलर सप्लायर, रनिंग माई मशीनरी 24/7, बाइंग मोर एंड मोर प्रोडक्ट्स, हायरिंग न्यू लेबर, जो भी मैं अपने थ्रू आउट बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में डिसीजंस ले रही हूँ, उनकी वायबिलिटी, उनकी उनकी वेदर दे प्रूव टू बी फ्रूटफुल टू मी और नॉट. ओके, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इनफैक्ट दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इन योर डिसीजन मेकिंग चैप्टर, दैट इज टेक्निक्स ऑफ डिसीजन मेकिंग. अब अगर आपको ये क्वेश्चन आता है तो आपको कैसे लिखना है, देखिए मैं आंसर लिख रही हूँ इसमें. टेक्निक्स ऑफ डिसीजन मेकिंग में आंसर आपको कैसे लिखना है, फर्स्ट डिफाइन, सेकेंड फीचर्स, थर्ड, ये जो मैंने अभी डायग्राम आपको दिखाया है ना, आपको ये डायग्राम बनाना है. फोर्थ, एक्सप्लेन ऑल द पॉइंट्स दैट आर देयर इन द डायग्राम, एंड इन द एंड राइट कंक्लूजन. तो ये आपका एक फुल फ्लेजेड 7 से 8 मार्क्स का आपका क्वेश्चन बन जाता है. आई होप आई एम क्लियर टू यू ऑल इन हाउ टू अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन. ठीक है, तो अब हम इसको एक सेकेंड में आपके क्वेश्चंस पढ़ लूँ. कुछ क्वेरीज हैं स्टूडेंट्स की. ओके, नेक्स्ट. टेक्निक्स फॉर डिसीजन मेकिंग में हमारी दो तरह की टेक्निक्स आती हैं, ट्रेडिशनल टेक्निक्स और मॉडर्न टेक्निक्स. मॉडर्न टेक्निक्स में वी हैव टू फर्दर टेक्निक्स, हेरिस्टिक एंड पार्टिसिपेटिव. वेरेज अगर मैं ट्रेडिशनल टेक्निक की बात करती हूँ तो डिपेंड करता है कि मेरी जो डिसीजन मेकिंग है वो प्रोग्राम्ड डिसीजंस हैं या नॉन प्रोग्राम्ड डिसीजंस हैं. अगर तो प्रोग्राम्ड डिसीजंस हैं तो मेरे स्टैंडर्ड प्रोसीजर्स हैं, रूल्स हैं, एक स्ट्रक्चर है. अदरवाइज नॉन प्रोग्राम्ड के केस में दीज आर दी टेक्निक्स, लीनियर प्रोग्रामिंग, प्रोबेबिलिटी थियोरी, गेम थियोरी, देन क्यूइंग थियोरी एंड नेटवर्क टेक्निक्स. आई होप आई एम क्लियर. नाउ लेट मी एक्सप्लेन दिस वन बाय वन. लेट्स टॉक अबाउट ट्रेडिशनल टेक्निक्स फर्स्ट. ट्रेडिशनल टेक्निक्स में मैंने आपको बताया था कि ट्रेडिशनल टेक्निक्स में वी हैव प्रोग्राम्ड एंड नॉन प्रोग्राम डिसीजंस. लेट्स टॉक अबाउट प्रोग्राम डिसीजन फर्स्ट. प्रोग्राम डिसीजंस क्या होता है, स्टैंडर्ड प्रोसीजर्स एंड रूल्स. यानी कि हम क्या कर रहे हैं, यहाँ हम एक रूटीन को, रेपिटेटिव डिसीजंस को फॉलो कर रहे हैं. सो वेन एवर नीडेड, मैनेजर क्या कर रहा है, जब भी उसको कोई डिसीजन लेने का ज़रूरत पड़ रहा है तो जो वो ऑलरेडी फॉलोड प्रोसीजर्स और रूल है वो उन्हीं को ही यूज कर रहा है. ओके, रूटीन डिसीजंस डू नॉट रिक्वायर एप्लीकेशन ऑफ स्पेशल स्किल या नॉलेज. मतलब मुझे कोई भी मुझे मुझे पता है कि मुझे बहुत अर्जेंटली आई हैव टू बाय यू हैव टू डिफाइन डिसीजन मेकिंग. टेक्निक्स ऑफ डिसीजन मेकिंग की डेफिनेशन थोड़ी ना है, डिसीजन मेकिंग की डेफिनेशन है, और उसके बाद आप हर टेक्निक को एक्सप्लेन करोगे. आई होप आई एम क्लियर टू यू हेमलता. नेक्स्ट इज, जब हम एक सेट स्टैंडर्ड को फॉलो कर रहे हैं कि इन केस मुझे फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मैंने एक रूल्स को डिफाइन किया हुआ है कि मुझे
यही रूल्स को फॉलो करना है, यही प्रोसीजर को, यही पॉलिसीज को फॉलो करना है. अदर वन इज योर ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, वेयर अ रिलेशनशिप इज एस्टैब्लिश्ड बिटवीन अ सुपीरियर एंड सबऑर्डिनेट. अब ये रिलेशनशिप क्या है? हायरार्की है, टॉप टू बॉटम, बॉटम टू टॉप. हायरार्की कैसे? टॉप लेवल मैनेजमेंट, मिडिल लेवल मैनेजमेंट, लोअर लेवल मैनेजमेंट. अब अगर चेन ऑफ कमांड फॉलो करनी है तो ऊपर से ऑर्डर शुरू होगा, और कम्युनिकेशन है तो वो ऊपर से भी हो सकती है, बॉटम टू टॉप भी हो सकती है, और आपकी साइडवेज भी हो सकती है. ओके, देन ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर. आई होप आई एम क्लियर कि ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रक्चर रिलेशनशिप को डिपिक्ट करता है. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट इज योर नॉन प्रोग्राम डिसीजन. नॉन प्रोग्राम डिसीजन जो होती हैं वो स्ट्रैटेजिक इन नेचर होती हैं. दे रिक्वायर सर्टेन अनालिसिस, दे रिक्वायर सर्टेन इंटरप्रिटेशन. जब भी कोई कॉम्प्लेक्स सिचुएशन आती है या कोई यूनिक प्रॉब्लम आती है तो यू नीड एन एक्सपर्टीज, यू नीड स्किल्स, नॉलेज, एबिलिटी एंड जजमेंट. ओके, यू नीड साइंटिफिक टेक्निक्स इन ऑर्डर टू टेक योर डिसीजन्स. इसमें से आपकी फर्स्ट टेक्निक आती है लीनियर प्रोग्रामिंग. लीनियर प्रोग्रामिंग आप कब यूज करते हो? आई थिंक आपने ये अपने स्कूल में किया है या नहीं, आई डोंट नो, बट आप कॉलेज में जरूर ये चैप्टर करोगे. बिजनेस मैथ्स करके है सब्जेक्ट सेकेंड ईयर में, आई डोंट नो बी कॉम में है कि नहीं है. तो बिजनेस मैथ्स में एक चैप्टर है लीनियर प्रोग्रामिंग. अगर आपको याद हो, हम ग्राफ प्लॉट करते थे कि आपके पास इतनी मशीनरी है जो इतने घंटे चल रही है. सपोज दो मशीनरीज हैं, दो घंटे चल रही हैं और वो तीन टेबल चार कुर्सी बना रही है ना, तो कौन सी मशीनरी का बेटर प्रोडक्शन है? इस तरह से हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज हैं और हम अजम्पशन बेस उनकी एक लीनियर रिलेशनशिप वेरिएबल्स के बीच में बना रहे हैं. तो ये टेक्निक वहां पे फ्रूटफुल होती है जो कि क्वांटिफाइबल होती है, जो कि मेजरेबल होती है. जैसे आपके प्रॉब्लम एरियाज हैं प्लानिंग, ट्रांसपोर्टेशन, वेयर हाउसिंग, या आपकी ओवरऑल आपको मिनिमम कॉस्ट करनी है. ओके, जैसे मैं एक इलस्ट्रेशन ही आपको बता देती हूँ. जैसे देर आर थ्री मशीनरीज ए बी सी, दे आर प्रोड्यूसिंग, दे आर वर्किंग फॉर से 2, 3, 4 hours रिस्पेक्टिवली, एंड दे आर प्रोड्यूसिंग 3 tables, 6 tables and 7 tables respectively. Fine. So what would be the अगर आपका आपका आप कौन सी मशीन मैक्सिमम रन करो जिससे कि आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो. तो इसमें दो ऑपरेशंस होते हैं, मैक्सिमाइज प्रॉफिट एंड मिनिमाइज कॉस्ट. तो यहाँ पे हम LP टेक्निक का यूज करते हैं जिसको हम लीनियर प्रोग्रामिंग बोलते हैं. नेक्स्ट इज योर प्रोबेबिलिटी थ्योरी. प्रोबेबिलिटी चैप्टर किया था ना आपने अपना 11th 12th में, तो ये भी एक स्टैटिस्टिकल टूल है जो कि अज्यूम करता है कि प्रोबेबिलिटी निकालता है कि फ्यूचर में ऐसा कुछ होगा तो आप कैसे रिएक्ट करोगे, एक्ट करोगे, अपने रिजल्ट्स को कैसे मॉडिफाई करोगे, आप क्या डिसीजन लोगे. सो इन दिस टेक्निक देयर इज दिस पे ऑफ मैट्रिसेस और डिसीजन ट्री इज कंस्ट्रक्टेड टू रिप्रेजेंट द वेरिएबल. आपने क्या किया, आपने एक मैट्रिक्स बना लिया कि ये सिचुएशंस हैं, उसके अकॉर्डिंगली आपकी ये अजम्पशंस होंगी. ओके, इसको हम बोलते हैं प्रोबेबिलिटी थ्योरी. नेक्स्ट इज योर गेम थ्योरी. गेम थ्योरी क्या होती है? गेम थ्योरी जनरली हम कॉम्पिटिटिव सिचुएशंस में यूज करते हैं. तो इट वॉज बेसिकली डेवलप्ड टू फॉर यूज इन वॉर, सो दैट एक्शंस ऑफ आर्मी कैन बी डिसाइडेड इन द लाइट ऑफ एक्शंस. आई मीन गेम वर्ड जो है ना, ये बेसिकली रिप्रेजेंट करता है दो या दो से ज्यादा पार्टीज के बीच में कंफ्लिक्ट को. तो द गेम इज ऑलवेज प्रिस्क्राइब्ड बाय सेट ऑफ रूल्स. इस गेम को जो जो खेल रहे हैं वो कौन है? वो प्लेयर्स हैं. वो एक सेट ऑफ सर्कमस्टांसेस में इस गेम को प्ले कर रहे हैं, एंड ऑल द प्लेयर्स एक्ट इंटेलिजेंटली एंड रैशनली, एंड दे आर वेल इन्फॉर्म्ड अबाउट द डिसीजन सिचुएशन एक्सेप्ट द ओपोनेंट्स एक्शन. So for each player, the outcome may represent a gain or a loss or a draw. Okay. Next is your queuing theory, जिसको हम waiting line theory भी कहते हैं. Queue मतलब एक line form करना. तो ये हम तब apply करते हैं when we need to maintain a balance between cost of waiting line and cost of preventing the waiting line. मतलब एक तो है आपकी queue में wait करने की क्या cost पड़ रही है,
और एक कॉस्ट है कि मुझे क्यू में ना खड़ा होना पड़े, इसकी क्या कॉस्ट पड़ेगी. यूटिलाइजिंग योर पर्सनल इक्विपमेंट योर रिसोर्सेज सो इफेक्टिवली दैट देयर इज लीस्ट अमाउंट ऑफ वेस्टेज इन टर्म्स ऑफ टाइम. ओके, आपको ये कहीं ना कहीं तो एक बैलेंस को स्ट्राइक करना पड़ेगा ना, कि आपकी आपने एक बार तो एक हफ्ते तो मशीनरी चला दी 24 घंटे सातों दिन, और दूसरे हफ्ते आपने फैक्ट्री बंद कर दी क्योंकि आपकी प्रोडक्शन ज्यादा हो गई. तो क्या होगा, एक हफ्ते तो आपने अपने वर्कर्स को ओवर टाइम दिया और दूसरे हफ्ते आप उनको फ्री में सैलरी दे रहे हो. ऐसे नहीं करना ना, यू हैव टू मेंटेन अ बैलेंस, यू हैव टू स्ट्राइक अ बैलेंस बिटवीन देम. कि यही आप क्या निकाल रहे हो, इसी तरीके से आप ये निकालने की कोशिश कर रहे हो कि कौन सा आप क्या बैलेंस लें दैट यू हैव टू अवॉइड योर वेटिंग टाइम. समबडी हैज मैसेज दैट द स्क्रीन इज नॉट विजिबल, इज इट विजिबल, इज इट विजिबल टू एवरीबडी. Should I share it again? I hope it's visible now. Next part is network techniques. अभी तक हमने चार techniques की बात की हैं, जिसमें हम बात कर रहे हैं linear programming, probability theory, game theory और queuing theory की. अब हम बात करते हैं नेटवर्क टेक्निक्स की. नेटवर्क टेक्निक अगर आपने आप यहाँ पर तो मैं बहुत डिटेल में नहीं करवा रही, लेकिन जब आप बुक पढ़ोगे तो उसमें इन दो नेटवर्क में ना दो तरह की टेक्निक्स आती है, पर्ट और सीपीएम. तो ये दोनों टेक्निक्स डायग्राम के साथ बुक में ना डिटेल्ड में मेंशन है. ओके, सो रेफर द बुक फॉर दैट. नेटवर्क टेक्निक जो होती है इट इज यूज टू फॉर प्रिपेयरिंग एंड कंट्रोलिंग द प्रोजेक्ट एक्टिविटीज, PERT. इसको हम बोलते हैं प्रोजेक्ट इवैल्यूएशन एंड रिव्यू टेक्निक, और CPM हम बोलते हैं क्रिटिकल पाथ मेथड को. दे आर यूज्ड फॉर प्लानिंग, मॉनिटरिंग एंड इंप्लीमेंटिंग टाइम बाउंड प्रोजेक्ट्स. जो भी आपके टाइम बाउंड प्रोजेक्ट्स हैं उनको मॉनिटर करने के लिए, उनको प्लान करने के लिए, उनको इंप्लीमेंट करने के लिए हम इन टेक्निक्स को अप्लाई करते हैं. तो दे आर बेसिकली लार्ज एंड कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स में, जहाँ पर एक एक टाइम मतलब एक एक मिनट और कॉस्ट बहुत इफेक्टिव है, वी यूज दिस टेक्निक्स. ओके, देन कम योर मॉडर्न टेक्निक्स. अभी तक हमने ट्रेडिशनल टेक्निक्स पढ़ी थी. ट्रेडिशनल टेक्निक्स में आई टोल्ड यू दैट देर आर टू टाइप्स ऑफ टेक्निक्स, दैट इज प्रोग्राम्ड डिसीजन एंड नॉन प्रोग्राम डिसीजन्स. प्रोग्राम डिसीजन्स में आई टोल्ड यू कि अगेन देर आर टू टाइप्स, स्टैंडर्ड रूल्स एंड ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर. एंड विद इन नॉन प्रोग्राम्ड वी हैव लीनियर प्रोग्रामिंग. देन वी हैव लीनियर प्रोग्रामिंग के बाद क्या था हमारा, आई थिंक प्रोबेबिलिटी थियरी, गेम थियरी, क्यूइंग थियरी एंड नेटवर्क टेक्निक. विद इन नेटवर्क टेक्निक वी हैव पर्ट एंड सीपीएम. ओके, आई होप आई एम क्लियर टू यू ऑल. फाइन, नेक्स्ट द मॉडर्न टेक्निक्स ऑफ डिसीजन मेकिंग. अब अगर हम ये बात करें तो ये हमारी ना ट्रेडिशनल टेक्निक है, लेकिन अब बिकॉज वी आर डीलिंग विद द एनवायरमेंट विच इज कॉन्स्टेंटली चेंजिंग, वी आर डीलिंग विद कंज्यूमर हुज बिहेवियर इज अनप्रिडिक्टेबल, वी आर डीलिंग विद चेंजिंग एंड चैलेंजिंग बिजनेस एनवायरमेंट पीपल, सो इट रिक्वायर्स स्पेशल अटेंशन फॉर डिसीजन मेकिंग प्रोसेस. ओके, अब इसमें सॉरी इसमें हमारी दो टेक्निक्स आती हैं. सबसे पहली हमारी टेक्निक है हेरिस्टिक टेक्निक. हेरिस्टिक टेक्निक जो है वो मेनली आपकी अजम्पशन बेस्ड है, क्योंकि कॉम्प्लेक्स बिजनेस है, चेंजिंग सिचुएशंस हैं, स्ट्रैटेजिक प्रॉब्लम्स हैं, सो वी नीड टू अप्लाई सम साइंटिफिक टेक्निक. हमें रैशनल टेक्निक्स को एम्प्लॉय करने की जरूरत है, सो दैट इन कंफ्लिक्टिंग इंटरेस्ट कुड बी अवॉइडेड, अनसर्टेन एनवायरमेंट कुड बी अंडरस्टूड. सो बाय स्प्लिटिंग द प्रॉब्लम इन टू स्मॉलर पार्ट एंड देन एनालाइजिंग ईच पार्ट, अ डिसीजन कैन बी रीच्ड. सो बेसिकली इट्स ऑन रूल ऑफ थम. हमने क्या किया, हेरिस्टिक का क्या मतलब होता है,
बताइए, व्हाट डू यू मीन बाय हेरिस्टिक? टेल मी द मीनिंग ऑफ हेरिस्टिक. मैं आपको हेरिस्टिक बता रही हूं. हेरिस्टिक क्या होता है? हेरिस्टिक का मतलब होता है योर अबिलिटी टू लर्न. मतलब आप हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस से लर्न करते हैं. जैसे अभी मैं आपको सिर्फ पढ़ा रही हूँ, मतलब मैंने स्क्रीन दिखाई और मैंने आपको पढ़ाना शुरू कर दिया, लेकिन जब आप हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस के साथ पढ़ते हो तो आप बेटर अंडरस्टूड करते हो. तो हेरिस्टिक टेक्निक में हम क्या करते हैं, हम प्रॉब्लम्स को स्मॉलर स्मॉलर पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं. हम डिसीजन मेकिंग प्रोसेस को स्मॉलर पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं. अब स्मॉलर पार्ट्स में डिवाइड करने से हमें क्या फायदा हुआ? हमें ये फायदा हुआ कि हम हर पार्ट को सेपरेटली स्टडी करेंगे और उससे रिलेटेड सेपरेट डिसीजंस लेंगे. सो दोज डिसीजंस वुड बी मोर इफेक्टिव, एफिशिएंट एंड मच बेटर इन इट्स एग्जीक्यूशन. ओके, फिर आता है आपका पार्टिसिपेटिव डिसीजन मेकिंग. अब पार्टिसिपेटिव डिसीजन मेकिंग तो बेसिकली हम डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं. डेमोक्रेसी क्या है? फॉर द पीपल, बाय द पीपल एंड ऑफ द पीपल. तो पार्टिसिपेटिव डिसीजन मेकिंग में भी वी आर इनवाइटिंग एम्प्लॉइज एट ऑल द लेवल्स. जैसे टॉप लेवल मैनेजमेंट क्या कर रही है, जब भी कोई स्ट्रैटेजिक डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस होता है तो इट इनवाइट्स पीपल, इट इनवाइट्स एम्प्लॉइज फ्रॉम वेरियस डिपार्टमेंट्स, फ्रॉम वेरियस लेवल्स. आपने ट्रेड यूनियन में से ले लिया, आपने मार्केटिंग, सेल्स, प्रोडक्शन, इन सब में से आपने एम्प्लॉइज को बुलाया एंड यू हायर, आई मीन यू कॉल देम, यू सिट विद देम, यू पोज देम विद पर्टिकुलर प्रॉब्लम. देन दे ऑल अंडरटेक दिस ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन. प्रॉपर आप ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन करते हो, आप प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हो, समझते हो, और क्योंकि सारी पार्टीज वहीं पर इन्वॉल्व हैं तो अ बैलेंस्ड डिसीजन इज टेकन सो दैट द इंटरेस्ट ऑफ नो सिंगल पार्टी इज अवॉइडेड, सो दैट द इंटरेस्ट ऑफ नो सिंगल पार्टी इज बीइंग मिस्ड. ठीक है, मैं टॉप लेवल मैनेजमेंट की कुर्सी पर बैठी हूं पर मुझे नहीं पता कि फैक्ट्री में मेरे वर्कर्स क्या फेस कर रहे हैं. वो कौन बताएगा? वो मुझे बताएगी ट्रेड यूनियन. मैंने तो रूल बना दिया कि 24 घंटे सातों दिन काम करना है, पर 24 घंटे सातों दिन काम करने के लिए क्या मैं आई मीन जस्ट अ मिनट, मैं एक बार स्लाइड शो करती हूं. क्या मैं इतना मैंने अपने वर्कर्स को क्या वो कंडीशंस दी हुई हैं? साउंड और हार्मोनियस वर्किंग कंडीशंस हैं? तो वो मुझे कौन बताएगा? वो मुझे ट्रेड यूनियन बताएगा. मार्केटिंग मैंने बोल दिया कि इतना एक्सपेंडिचर करना है आपको मार्केटिंग में, पर क्या मार्केट की रिक्वायरमेंट्स है वो मुझे पता है? वो कौन बताएगा? वो मार्केटिंग डिपार्टमेंट मुझे बताएगा. ठीक है, तो हम जब डिसीजन लेते हैं तो वी मेक श्योर कि वी आर कॉलिंग पीपल फ्रॉम डिफरेंट जोन्स, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स इन ऑर्डर टू गेट अ बैलेंस्ड एंड इफेक्टिव डिसीजन. Somebody has asked me about the book in Hindi. Honestly speaking, I really don't know which book to refer. I'll try to connect to people who can let me know about which book to refer in Hindi medium. Baki aap jaise retailer ke paas jayenge, shopkeeper ke paas jayenge, to wo bhi aapko bata denge ki kaun si book aap refer kar sakte ho Hindi mein. Okay? Next. This is again important, style of decision making. Now, style of decision making की जब हम बात कर रहे थे तो we were talking about that हर leader का ना एक अपना style होता है decision लेने का. Fine, analytical है, conceptual है, directive है या behavioral है. Analytical में क्या करते हैं? We are committed to find the best answer. More innovation is there. Best option को हम challenges को scrutiny करते हैं. We enjoy variety and we tend to make the best decision. Conceptual में हम basically achievement oriented होते हैं. हम comfortable होते हैं what if, अगर ऐसा हो गया तो हम future के बारे में ज़्यादा सोचते हैं कि हमें ये achieve करना है. तो वो particular thing को achieve करने के लिए what all steps I have to undertake.
Directive is again driven by results. It is more aggressive in nature. It is more intuitive in nature. It informs people once a decision is made. तभी तो हम लोगों को directions दे रहे हैं ना कि ये decision हमने लिया है to achieve this target. Behavioral decision, behavioral style is very interesting style. Reason being, it is empathetic in nature. It's persuasive in nature. It's good communicator. We are trying to understand the behavior of the people around us, and accordingly, we are molding our decision in such a way because we are empathetic towards them. Okay, हम उनके mind को read कर रहे हैं, हम उन्हें persuade कर रहे हैं. We are good communicator. Now, problems in decision making यही है कि जब बहुत सारे alternatives आपके पास होते हैं, बहुत सारी information आपके पास होती है, तो obviously there are chances that the information is overloaded or you tend to end up with making no decision or making a wrong decision. या फिर कई बार क्या होता है, not having enough information. कई बार तो information overload हो रही है और कई बार आपके पास information है ही नहीं, या है तो बहुत कम है कि आप decision नहीं ले पा रहे. Then comes your misidentifying the problem. Somewhere when the problem is not identified properly, when the problem is not identified properly, then you tend to make a wrong decision. Sometimes there is overconfidence, sometimes there is impulsiveness. Kai baar bahut sari opinions aur bahut sari objectivity hoti hai, jis wajah se bhi aap ek acha decision nahi le pa rahe. To decision lene ka matlab ye nahi hai ki डिसीजन लेने का मतलब ये नहीं है कि आपके पास जो अल्टरनेटिव्स थे आपने वो सेलेक्ट करके एंड डन. यू हैव टू अंडरस्टैंड इट विद अ बैलेंस माइंड, विद अ साउंड माइंड. आपको शांति में पहले उन सब ऑप्शंस को समझना है, ब्रेनस्टॉर्म करना है, सारे फैक्टर्स को कंसिडर करके, इंटरनल फैक्टर्स, एक्सटर्नल फैक्टर्स को कंसिडर करके, देन यू हैव टू टेक द डिसीजन. ओके, and the last part is your principles of decision making. Principles of decision making ka matlab hota hai ki jab aap koi decision le rahe ho to what all factors you should keep in mind while making the decision. ab wo kaun se factors hain? sabse pehle to purpose driven hona chahiye, inclusive hona chahiye, educational, voluntary, it must be self designed. wherever you require aap एक्सपर्टीज या स्किल्स इनकॉर्पोरेट कर सकते हो. इट शुड बी फ्लेक्सिबल. फ्लेक्सिबल इगैलिटेरियन का मतलब होता है इक्वल अपॉर्चुनिटीज टू एवरीबडी, रिस्पेक्टफुल, अकाउंटेबल, टाइम लिमिटेड एंड अचीवेबल. मतलब मैंने डिसीजन तो ले लिया कि मैं आपसे, डिसीजन जब भी मैं लेती हूँ इट हैज टू बी टाइम बाउंड. आई हैव टू फ्रेम इट विद इन अ लिमिटेड टाइम. आई हैव टू डायरेक्ट इट टू माई एम्प्लॉयज. आई हैव टू consider all the factors while making a sound decision. कौन कौन सी parties इसमें involved है, internal environment, external environment, या जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं वो क्या इस decision से खुश हैं, क्योंकि ultimately it is the lower level management who will be working on the decision. Okay, so I hope I am clear with this chapter. I am sharing the PPT of this chapter on WhatsApp group. एक बार ये आप चेक कर लीजिए whether it is visible to you people or not. Chapter 10. एक मिनट रुकिए. Give me a second.
I hope you have got the PPT. Those who are not there in the group, those who are not there in the group, I am writing my number in the chat box. Please send a hi to me on the WhatsApp group. Okay, send me hi in my personal window and I will invite you via link. And once again, I will share all the 10 PPTs with you people so that you can go through those 10 PPTs. And tomorrow I will be doing another chapter, that is organizing, with you. And once we are done with organizing, so we will be done with the first 3 units. So it's my request, already 10 classes ho chuki hain hamari, total 15 classes hain, 5 classes are left, which we will be able to cover up by the next week. Hum pura syllabus kar lenge apna. So it's my humble request to everybody कि आप एक बार प्लीज़ उन पीपीटीज़ को गो थ्रू कर लीजिए, बुक परचेज कर लीजिए. कोई भी क्वेरी है तो मुझे बता दीजिए ताकि मैं विद इन क्लासेस आपकी वो क्वेरीज को रिजॉल्व कर सकूं. एम आई क्लियर टू एवरीबडी? एनी प्रॉब्लम? किसी को कुछ पूछना है चैप्टर से रिलेटेड या और कुछ? Akash, I have sent my number. Please send a hi to me on WhatsApp and I'll send you an invite link. Okay, so with this we are done with the 10th chapter as well, and now we have a class on Tuesday, right? I'll try to have your class on Monday as well. Aapka ek class abhi bacha hua tha last ka, to I'll see ki hum Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. अच्छा, कल भी तो क्लास है, कल सैटरडे है ना हमारा. हाँ, कल भी तो क्लास है. सो वी विल मीट टुमारो एंड आई विल शेयर, आई विल डिस्कस द नेक्स्ट चैप्टर टुमारो. ओके, ऑर्गेनाइजिंग चैप्टर. सो यू ऑल कैन लीव नाउ. थैंक यू.